हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरी अगली क्लास में। आपको पता ही होगा आज तक हमने ए से लेके ई तक जो भी अल्फ़ाबेट्स आते हैं वो कवर किए हैं, इसलिए आज हम ई से अगला वाला अल्फ़ाबेट जो है या लेटर जिसे कहते हैं वो कवर करेंगे। तो ई के बाद कौन सा लेटर आता है बहुत सारों को पता ही होगा, लेकिन फिर भी क्योंकि हम ये अल्फ़ाबेट सीरीज़ कर रहे हैं, लेटर सीरीज़ कर रहे हैं, इसलिए बताना पड़ेगा। अगला लेटर है एफ़। तो एफ़ कैसे बनाते हैं मैं पहले आपको दिखाता हूँ जी। ये एफ़ है, एफ़। तो एफ़ कैसी आवाज़ निकालता है? अच्छा, अब हम हाथों से एफ़ बनाएंगे। आप प्लीज़ अपने हाथ जो है सामने कीजिए। दिस इज एफ़, ये एफ़ है और एफ़ जो है वाली आवाज़ निकालता है। सो एफ़ सेज मतलब बोलता है। एफ़ says, F says, F says। जी हाँ, तो F जो है वो वाली आवाज़ निकालता है। क्या आपकी सोच में कोई ऐसा लफ्ज़ आ रहा है जिसकी शुरुआत वाली आवाज़ करके निकलती हो, जो कि अंग्रेज़ी का हो? जी हाँ, मेरी सोच में तो आ रहा है। ये है फिश, फिश, fish. So F says is fish, fish, fish. F says fish, fish, fish. जी हाँ, बहुत ही अच्छे। तो क्या आप मेरे साथ सारे जो हमने आज तक लेटर्स किए हैं उनका फटाफट करके हम एक रिव्यू करते हैं। A says is apple. B says is banana. C says is cat. D says is dog. E says is elephant. F says is fish. थैंक यू वेरी मच, बहुत ही शुक्रिया आज की क्लास के साथ जुड़ने के लिए। अगली क्लास में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।